जानी, तुमने एक शेर को फोन किया है तो सब्र रख, शेर अपने हिसाब से फोन उठाएगा। जब मूड होगा तब जवाब देगा, वरना फोन काट देगा। क्योंकि मोबाइल तो हम सिर्फ शौक के लिए रखते हैं, वरना हमसे बात करने के लिए तो हमारे रूबरू आना पड़ता है। अब तो तुम हमें जान ही गए होगे।